हेलो फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके लिए लाई हूँ बहुत ही इजी टी टाइम स्नैक की रेसिपी, जिसे आप मुरमुरा बोलते हैं, कहीं लाई बोला जाता है, जो आप इसे कहें। बहुत इजीली बनती है जो, और बहुत ही टेस्टी लगती है। तो यहाँ मैंने अपनी कढ़ाई हीट करने के लिए रख दी है। इसमें मैं डालूँगी सरसों का तेल, क्योंकि मुझे इस मुरमुरे की रेसिपी को सरसों के तेल में बनाना बहुत पसंद है, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। आप चाहें तो आप घी में, देसी घी में, रिफ़ाइन में, किसी में भी बना सकते हैं जिसमें आपको पसंद हो, लेकिन इसमें भी ट्राई करके देखिएगा, बहुत अच्छा लगता है सरसों के तेल में। जब इसमें से धुआं निकलने लगे तब हम इसमें डालेंगे। यहाँ मैंने एक छोटी साइज़ की प्याज ली थी, जिसे मैंने ऑमलेट कट बारीक बारीक काटा था, और 2 हरी मिर्च ली है, उसे भी मैंने छोटा छोटा काट लिया है। इसे हमें क्रंची ही रहने देना है, प्याज हमारी सॉफ्ट नहीं होना चाहिए, बस क्रंच उसका जाए ना। थोड़ा सा बस तेल में आप इसे हल्का सा स्टर कर लें, और ना ब्राउन होने देना है हमें। अब हम इसमें डालेंगे अपने भुने हुए चने, जो रेडीमेड मार्केट में आपको मिल जाएंगे शॉप पर, वो मैंने डाले हैं। आपको अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा जितना डालना है आप उस हिसाब से डालें। यहाँ मैंने एक छोटी कटोरी डाला है। इसमें फ्राई करके ये थोड़ा सा और क्रंची हो जाएंगे। क्रंची तो ये पहले से है ही हैं, लेकिन ये और क्रंची हो जाएंगे तेल में फ्राई होकर। बस अभी आपको इतना ही इसे पकाना है, ज़्यादा फ्राई नहीं करना। प्याज हमारी ब्राउन नहीं होना चाहिए। अब हम इसमें अपने मुरमुरे डाल देंगे, लाई डाल देंगे। हमारे साइड इसे लाई कहा जाता है, हमारे यूपी साइड। अब आप इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब हम इसमें कुछ पाउडर्ड मसाले थोड़े से, यहाँ हरी मिर्च हमने डाला हुआ है, अगर आप चाहें तो आप लाल मिर्च स्किप कर सकते हैं। बहुत थोड़ी सी हल्दी, बिल्कुल 1 से 2 चुटकी, ज़्यादा नहीं, और नमक आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग बस डालकर इसे अच्छे से आप मिक्स कर दीजिए। बस अब इसमें और कोई भी चीज़ नहीं पड़ना, बस लास्ट में एक फाइनल टच देना है हमें। इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए, ताकि नमक सारे मिक्सचर में अच्छे से मिक्स हो जाए। ये बस बनकर बिल्कुल तैयार है, और आपको इसे स्लो फ्लेम पर ही कुक करना है। आपको अपना फ्लेम यहाँ हाई नहीं रखना, क्योंकि बहुत जल्दी जल जाते हैं। और लास्ट में बस हो जाने के बाद आपको इसमें 1 टीस्पून यहाँ पर मैंने देसी घी ऐड किया है। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। देसी घी की जो स्मेल आएगी आपको इसमें खाते वक्त, बहुत ही यमी लगता है। बस ज़्यादा नहीं, आपको 1 टीस्पून डालना है, और डालकर अच्छे से मिक्स कर लीजिए। स्लो फ्लेम पर पकाना है आपको इसे। स्लो फ्लेम पर करने से ये जलेंगे भी नहीं, और अच्छे से क्रंची और क्रिस्पी हो जाएंगे। बस अब हम इसे सर्व करेंगे। ये बनकर बिल्कुल रेडी है। अब हम इसे सर्व करेंगे। आपके वहाँ मेहमान आ जाते हैं, आप इसे कोई किसी भी टाइम बनाकर उनके सामने रख सकते हैं चाय के साथ। बच्चों को भी पसंद हो तो आप इसमें हरी मिर्च ना डालने से हल्की सी लाल मिर्च, नमक डालकर आप उन्हें दे दें, बहुत टेस्टी लगती है। आप ज़रूर ट्राई करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। थैंक यू।